क्या आपको भी अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट चाहिए? तो आपको सिंपली अपने गूगल पे जाना है और उसमें लिखना है mixkit.com। सिंपली आप लोग गूगल पे आके mixkit.com लिख लेना है और सर्च मारना है। mixkit.com और सर्च मारेंगे तो आप लोग ऐसा इंटरफेस आएगा। आप लोग को फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। mixkit.com पर क्लिक करने के बाद आप लोग को ऐसा इंटरफेस आएगा। आप लोग ऐसा इंटरफेस आएगा तो यहाँ पे वीडियो की जगह पे आप लोगों को साउंड इफेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। साउंड इफेक्ट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे लिखना है आप लोगों को POP। यहाँ पे POP लिख के सर्च मार देना है। उसके बाद आप लोगों को बहुत सारा साउंड इफेक्ट आप लोगों को दिखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पे डाउनलोड वाले निशान पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो।